माय नेम इज दीप्ति एंड आई एम अ बीटेक इंजीनियर फ्रॉम क्वालिफिकेशन एंड आई यूज टू डू जॉब इन एन एमएनसी बिफोर माय किड्स बट आफ्टर माय किड्स आई ड्रॉप्ड द जॉब एंड आई एम टेकिंग केयर ऑफ माय किड्स नाउ एंड आई हैव टू किड्स टू बॉयज वन इज 5 years old एंड वन इज 2.5 years old and my elder one had the problem of speech delay like he did not used to speak sentences or proper words when he was like 2.5 or 3 so we decided to consult a speech therapist to know about the problem that he is facing in speaking so we consulted a doctor and he told that he is completely a normal kid without any problem just the issue is speech delay and a bit of concentration that he is facing. He means kind of hyperactivity. Correct. He cannot sit at a single place for a longer time. So we did a speech therapy also for like 3-4 months and a lot of improvement was there from that also. Very nice. And after that, we get him admitted in a formal school. There too, he got some improvements while playing with other kids and studying with other kids as well. So that was a thing, but the problem was again that whenever he speaks longer sentences, he used to have pauses in between. That does not make the communication effective. So that was giving me a kind of buzz that what is the problem again that he's facing in speaking longer sentences. Got it. So during like watching Facebook and all that, I got to see the ad of this product that I'm using, BrainFit. And I read about the reviews as well and got to see positive feedback from parents. So I tried that. I thought that I should give a try because it is Ayurvedic, so there would be no side effect of it also. Correct. So I ordered it last month, like in month of May or June. And since then, I'm giving it regularly on a regular basis to him. And this is my second bottle that I'm using. And soon I'm going to add my third bottle to the cart. Then the improvement which I saw in my kid is that he is able to speak longer sentences without any pauses. Okay. That is the first improvement I have seen in 15 days of his use. Like he is speaking completely, but the pause he used to take a longer is getting shorter in intervals. And the speech is getting very clearer in speaking longer sentences, which was not there so before. And plus his memory is also getting very good. Like he can recall whatever he did in his school time. Earlier, he used to tell me only 1 or 2 things at a time. But now he can tell me पूरे 3-3.5 घंटे उसने क्या किया सुनो वो अच्छे से बता पाता है और improvement बहुत अच्छा है concentration बहुत अच्छा है अब एक जगह बैठ के अपना homework भी कर लेता है like earlier homework करने में भी उसको बार बार बोलना पड़ता था करो homework करो इधर ध्यान दो तो वो अब बोलो कि करो तो वो मतलब स्पीड भी अच्छी बढ़ गई है concentration भी अच्छी हो गई है मतलब जो मैं अगर बोलूँ 15 मिनट में अगर ये पेज करना है तो वो 15 मिनट से पहले ही कर ले रहा है तो वो इम्प्रूवमेंट मैंने देखी बच्चे में ऑल राइट यस ये दिस इज द मेन इम्प्रूवमेंट व्हिच आई आल्सो वांटेड एंड आई हैव गेट गॉट फ्रॉम यूजिंग दिस प्रोडक्ट सो आई एम हैप्पी विद दिस प्रोडक्ट या सो दीप्ति व्हाट गिव यू द कॉन्फिडेंस फॉर यू टू ट्राई सिंस इट्स फॉर अ चाइल्ड यू मस्ट हैव थॉट अबाउट अदर parents a lot of so parents. First thing was it's an Ayurvedic product which does not cause any side effect first thing is was very because side effect bachchon mein cheezon ka bahut jaldi hota hai to hum darte hain hum mothers darte hain ki nahi yaar pata nahi kaise hoga kya effect karega so only thing which I first gained the confidence of the product was ki Ayurvedic hai so side effect would be zero because I have already tried a Ayurvedic treatment for him also for tonsils so it did give me a very good result that also तो वो मेरा फर्स्ट था सेकंड मेरा था रिव्यूज जो मैंने पढ़े वेबसाइट पे इवन फेसबुक पे जो पेरेंट्स ने डाले हैं तो वो उसने मुझे थोड़ा एक कॉन्फिडेंस दिया कि मैं इस प्रोडक्ट की तरफ जाऊं और यूज करूं थर्ड वाज आफ्टर यूजिंग इट फॉर 15 डेज और सो आई यूज्ड टू सी द डिफरेंस बिटवीन माय अर्लियर सन एंड नाउ सन so it's very good so and he is liking the taste as well अपने आप ही खुद चम्मच लेके बोलता है मम्मा मुझे खाना है तो वो मुझे एक थोड़ा मुझे उसके लिए डिफिकल्टी थी कि पता नहीं टेस्ट कैसा होगा अच्छा होगा नहीं होगा बट ही इज टेकिंग इट डायरेक्टली विदाउट एनी मिल्क और रोटी सीधा चम्मच लो डालो खाओ वेरी नाइस तो वाला हिसाब ये भी काफी पेरेंट्स से सुनते हैं डिफिकल्टी होती है तो मेरे बच्चों को नहीं पसंद चॉकलेट फ्लेवर जी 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 नहीं लेकिन मेरे बच्चे को तो बहुत अच्छे से पसंद है आराम से वो खा रहा है तो उसमें मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है कि खिलाना है जबरदस्ती खिलाना है अपनी खुशी से खा रहा है
Good. Or third thing is that his concentration and memory is getting very good. वो भी मुझे बहुत अच्छा लगा कि जैसे उसे चीजें याद नहीं रहती कि मैं पूछूं बेटा क्या किया स्कूल में आपने to get a good communication between a child and a mother. तो वो भी बहुत अच्छा हो गया. वो भी बहुत अच्छा हो गया. अब वो अपने आप ही आके बता देता है कि मम्मा मैंने ये बनाया, मैंने ये करा, मैंने ये करा. तो बहुत अच्छे से इवन इन द स्कूल दे आर गेटिंग एक्टिविटीज टू स्पीक लाइन्स 3-4 lines इन on any product or any service any topic yes. So अब वो बहुत अच्छे से बोलता है, बहुत अच्छे से बोलता है. 3-4 lines भी बहुत अच्छे से बोलता है. इवन टीचर वॉज यूज टू टेल मी दैट इम्प्रूवमेंट बहुत है बच्चे में. उन्हें भी पता था कि स्पीच डिलीवरी का इशू है तो थोड़ा क्लियरिटी नहीं होगी बच्चे में. तो लेकिन उन्होंने कहा नहीं, बहुत क्लियरिटी है, बहुत अच्छा कॉन्फिडेंस भी है, कंसंट्रेशन भी है. और जो एक था एक जगह पे नहीं बैठता है बिल्कुल, मतलब वो डिस्टर्बेंस बहुत या डाइवर्जन बहुत होता है, वो बहुत कम हो गया. वेरी नाइस. वो मुझे अच्छा लगा. दीप्ति, सिंस यू आर अ पेरेंट हु हैज सीन इम्प्रूवमेंट इन योर चाइल्ड, what more do you do? Because we speak to a lot of parents jisme ki either they have lost hope ya they don't know what to do. So keeping them in mind, unko thoda guide karne ke liye, what all do you do at home? So product is one thing, what more do you do to help your child improve speech? See, what I motivate my child is to speak whatever he speaks, chahe toota phuta bole, chahe nahi samajh mein aaye, lekin bolo. Like earlier he used to like pinpoint on things ki ye aise aise karke pinpoint karta tha. So the doctor recommended me ki to avoid whenever he pinpoints or do kind of any actions and don't speak. So aap usko avoid karo, suno hi mat, ansuna kar do. Tab jab bacche ko motivation milega ki mummy tabhi sunegi jab main bolunga. Correct. So wo ye hota hai ki bacche ke isharon pe aap bilkul bhi dhyan na dein, koshish karein ki jab tak wo bole na tab tak aap sunein nahi. क्या मैं सुनाई नहीं देता बेटा, बोले आप बोलोगे नहीं. तो वो एक पॉइंट मेरे लिए बहुत हेल्पफुल रहा. तो मैंने वो अपने छोटे बेटे के लिए भी अप्लाई किया, लेकिन मेरा छोटा बेटा तो बहुत ज्यादा ही कहते हैं ना फास्ट फॉरवर्ड है, उसमें तो चीजें जल्दी जल्दी सीख ली. तो उसमें मुझे कोई इशू नहीं हुआ. बड़े बेटे में मुझे थोड़ा दिक्कत हुई बिकॉज एक तो अकेला है एंड आई यूज टू गिव हिम नॉट सो मच ऑफ टाइम बिकॉज ऑफ हाउस होल्ड वर्क ऑल्सो. लेकिन फिर धीरे धीरे जब मुझे लगा कि मुझे काम करना पड़ेगा बच्चे पे, तो द ओनली थिंग विच आई स्टार्टेड इज की बात करूँ, स्टोरी सुनाऊं, लाइक पिक्चर्स बुक लेके आऊं, पिक्चर्स बुक में मैं पूछूं ये क्या है बेटा आप बताओ, लाइक दिस वे, और कुछ पोएम सुनाऊं, या फिर मैं बोलती रहूं, बात करती रहूं, मतलब कुछ भी हो बात करनी ही करनी है. ये क्या कलर है, आप पानी पी रहे हो, कौन से ग्लास क्या लगे पानी, कप में पानी पी रहे हो, आप ये क्या खा रहे हो, कौन से स्पून से खा रहे हो, लाइक कंटिन्यूसली बोलते रहो, उसको मोटिवेट करो. हाँ मुझे बोलना है, टूटा फूटा बोलना है, लेकिन बोलना है. एंड फॉर हाइपर एक्टिविटी, इतना मेरे बच्चे में हाइपर एक्टिविटी नहीं थी, बहुत बहुत कम थे, जो नॉर्मल बच्चों में होती ही होती है, जो धीरे धीरे सीखते हैं, उतनी हाइपर एक्टिविटी थी. उतना नहीं था कि मतलब कंट्रोल में ना आए, ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं था उसकी. तो प्रॉब्लम से स्पीच का ही था. तो वो भी यही हुआ कि बच्चे को एक जगह बैठाओ कैसे, टू एंगेज इन समथिंग, लाइक कि स्टैंड आर्ट करवाओ, डव दे दो, या आप उसको क्ले दे दो, बनाओ, ये करो. तो उसमें बच्चे एक जगह बैठ के करेगा, जैसे भी करेगा. तो बट ऐसा कभी नहीं होगा कि आप ये सोचो कि बच्चा अपने आप सीख लेगा. थोड़ा हार्ड वर्क आपको बच्चे के साथ करना पड़ता ही है, स्पेशली फॉर दोस किड्स हू हैव दिस इश्यूज लाइक स्पीच का या हाइपर एक्टिविटी का. इवन से टुडे अब ऑटिज्म भी बहुत कॉमन हो रहा है बच्चों में, तो उसका भी. तो इन चीजों के लिए यू हैव टू गिव सम टाइम टू योर चाइल्ड, देन ओनली ही कैन कोऑपरेट विद यू और यू कैन गेट रिजल्ट्स आफ्टर दैट. तो यही मिस्टेक मैंने स्टार्टिंग में करी थी, लेकिन आफ्टर 2.5 years व्हेन ही गॉट दिस problems, then I started working on him. Therapies bhi karwai hai, main uske piche lagi bhi hu, like I left my career for him and I wanted ki bhai jo bhi ho lekin ye apne independently karna chahiye, seekh jaye. And you won't believe, like a kid who cannot speak a word in at the age of 3 years, in like 5 to 6 months he started speaking very clearly words properly, ABCD, everything 1 to 10, everything he used to speak properly. And then I enrolled him in the school, and that also again gave me a a push up to get my child improved in certain ways. So this is the only thing, because after giving my feedback on Facebook ad, I gave a comment regarding that I'm getting a good result. Even many women mothers contacted me through messages on Facebook itself. So their question was only these two things, that I have my child has speech delay issue, प्लस दिस हाइपर एक्टिविटी, बिल्कुल नहीं बोलता है, दो वर्ड बोलता है, तीन वर्ड बोलता है, आपने क्या किया,
सो आई सेड कि प्रोडक्ट तो काम करेगा ही करेगा, बट थोड़ा मेहनत आपको भी करनी पड़ेगी. बिल्कुल सही बात है. नॉट इट विल, वो कोई मैजिक क्रिएट नहीं कर देगा, जस्ट बूस्ट देगा आपके बच्चों को कि हाँ आप मेहनत कर रहे हो, तो एक काइंड ऑफ हेल्पिंग हैंड है वो आपके लिए. हाँ. तो मेरे लिए भी वो ऐसा ही था. सिंस मेरा बेटा तो खैर अब 5 साल का हो गया है, कईयों के बच्चे भी 2.5 साल के हैं, 3 साल के हैं, 3.5 years के हैं, कईयों को कुछ इश्यूज हैं. तो माय चाइल्ड वाज ऑफ द सेम इशू व्हिच पीपल जनरली हैव एट दिस एज, बट एट द एज ऑफ 5 years ही इज डूइंग वेरी गुड. फ्रॉम लास्ट 2 months आई एम यूजिंग दिस प्रोडक्ट, तो उसने वो चीज बहुत इम्प्रूव कर दी है कि लॉन्ग सेंटेंसेस बोलने में वो पॉजेस नहीं देता थी. हाँ, कुछ लंबे वर्ड्स होते हैं लाइक वंडरफुल बोलना है, तो वो अगर सेंटेंस में वंडरफुल बोलेगा तो थोड़ा पॉज देके बोलेगा, लेकिन अगर एक बार भी वंडरफुल बोलना होगा तो वो वंडरफुल बोल देगा, एक्सपीरियंस बोल देगा, लेकिन सेंटेंसेस में वहाँ वो लॉन्ग वर्ड में थोड़ा पॉज देता है, बट वो भी धीरे धीरे कवर अप हो जाएंगे. प्रैक्टिस के साथ ही आएगा वो, उसमें कोई वो नहीं है. बट हाँ, ये मैं डेफिनेटली इवन मैंने बहुत मदद को सजेस्ट किया है जो मेरे नोन में है, जिनके बच्चों को स्पीच का इशू है ऑफ द सेम एज, तो मैंने उनको कंसल्ट किया. मैंने कहा भाई मुझे तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिला, बहुत अच्छा इम्प्रूवमेंट भी मिला, बट ट्राई तो आपको ही करना पड़ेगा. सही बात. ठीक है, हर बच्चा अलग है, अलग अलग, शायद मेरे बच्चे ने 15-20 दिन में चेंजेस दिखाया, आपका बच्चा 1 महीने में दिखाएगा, बिल्कुल. बट यू हैव टू बी अ बिट ऑफ पेशेंस टू हैव टू सी द रिजल्ट एक्चुअली. बिल्कुल. नो, पेशेंस इज आई थिंक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. अभी हम जितने वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जहां भी हमें बेनिफिट मिला है, आई थिंक पेशेंस उसका एक कॉमन एलिमेंट रहा है. उन्होंने बहुत टाइम इन्वेस्ट करा है, थेरेपीज कराई हैं, लाइक एंगेजमेंट करा है, प्रैक्टिस करवाया है, अ लॉट ऑफ एक्सरसाइज विद द चाइल्ड, एंड डेफिनेटली द प्रोडक्ट दे हैव यूज्ड, बट हर चीज में टाइम लगा है, बट विद ऑल देयर हार्ड वर्क थिंग्स हैव इंप्रूव्ड. सो लास्ट मेरी जिस पेरेंट्स से बात हुई थी, उनका बच्चा 8 years का था. 8 years में इंप्रूवमेंट ना, मोस्टली डॉक्टर्स जैसे बच्चा बहुत बड़ा हो गया है, अब कुछ नहीं हो सकता. बट She had a great story. Even for your child, 5 years is not a small age, but to see so much improvement, it is because of the hard work that you have put. So, I think this conversation will be very useful for many, many parents, jinke bacche bhi 3 saal ke hain. Anything else that you want to share with those parents, Deepthi? Any last words? From my side is that being a mother, I know it's very difficult. It is worrisome for having any such issues in your child. I can totally relate with it. But the thing is, you have to put an extra effort on them. Because you see, जितना आप कहते हैं ना, जितना आप खाने में घी डालो तो आपकी हड्डियाँ मजबूत होंगे, तो उतना ही आपको मेहनत करनी पड़ेगी बच्चे में, तभी आपको रिजल्ट मिलेगा. बैठे बैठे रिजल्ट नहीं मिलेगा फॉर श्योर. थोड़ा आपको कहते ना, गेट ऑन योर टोज, आपको करना ही पड़ेगा. ऐसा नहीं है, मैंने भी किया है. 4 महीने मैंने थेरेपी भी करवाई है. आई हैड अ किड ऑफ 6 months old विद मी अगेन, तो मुझे दोनों को देखना पड़ता था. मैंने दोनों बच्चे अकेले ही पाले हैं विदाउट एनी एक्स्ट्रा हेल्प. तो वो एक चैलेंजिंग रोल हो जाता है, वो पेरेंट्स हैविंग किड्स मोर देन वन. तो आपको थोड़ा सा पेशेंस रहना पड़ेगा बच्चे के साथ. और हाँ, प्लीज डोंट बी सो हार्ड एंड हार्श ऑन योर किड, क्योंकि बच्चा डर जाता है तो फिर बच्चा कभी नहीं करेगा. ये गलती मैंने की है, तो मैं सीखा भी उससे है कि आप हार्ड बच्चे पे रहोगे, डांटोगे, तो बच्चे का कॉन्फिडेंस जीरो हो जाएगा, वो आपको रिस्पॉन्ड नहीं करेगा. ना इधर वो मेडिकेशन को करेगा, ना इधर वो किसी ऐसे प्रोडक्ट को रिस्पॉन्ड कर पाएगा, अगर वो मेंटली उस चीज के लिए रेडी नहीं है. तो आपको उसको बिल्कुल टेस्टली रख रहे हैं बच्चे को, बिल्कुल कोशिश कीजिए कि आप उसके साथ कभी भी हार्श ना हो. ठीक है, सिंस माय बेबी इज 5 years old, ही कैन अंडरस्टैंड मेनी थिंग्स क्लियरली, तो थोड़ा बहुत मेरा बनता है, लेकिन फॉर 2.5-3 years बीइंग हार्श इज नॉट अ सॉल्यूशन. बिल्कुल. और बाकी अ पार्ट ऑफ लाइफ, थोड़ा प्रॉब्लम डिफिकल्टी सभी को आती है लाइफ में. 2 बच्चे मेरे भी हैं, एक बच्चा मेरा बिल्कुल ठीक है, जिसके लिए मैंने 0% भी एफर्ट नहीं डाला, एंड ही हैज लर्न बाय हिज ओन. लेकिन एक बच्चे पे मैंने मेहनत की है. होता है ना कि एक बच्चा थोड़ा होता है जिस पर काम करना पड़ता है, तो वही वाला बात है. तो बाकी कोशिश करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोशिश तो करनी पड़ेगी. कोशिश का रिजल्ट मैंने खुद देखा है, एफर्ट किए हैं. अब मुझे वो दिन भी याद नहीं है कि वो दिन कैसे मैंने काटे हैं, कैसे मैंने 7 बजे के बच्चे के साथ किया काम है, बट आज मैं देखती हूँ तो मैं खुशी हूँ कि मेरा बच्चा इम्प्रूव कर रहा है, इंडिपेंडेंटली कर रहा है, सब कुछ कर रहा है.